विशाल जंगल के मध्य में, जहाँ प्राचीन वृक्ष आकाश की ओर फैले हुए थे और उलझी हुई झाड़ियाँ अनगिनत रहस्यों को छिपाती थीं, वहाँ शेरू नाम का एक राजसी शेर रहता था। उनका नाम, जिसका अर्थ था लाइन हॉट, उनके साहस और ताकत का प्रमाण था। चमचमाती सुनहरी अया और पिघले हुए सोने की तरह चमकती आँखों के साथ शेरू को व्यापक रूप से जंगल के निर्विवाद राजा के रूप में जाना जाता था। शेरू का शासनकाल केवल सत्ता और प्रभुत्व के बारे में नहीं था, ये जिम्मेदारी की गहरी भावना और अपने राज्य के प्रति प्रेम से चिन्हित था। उनके दिन अक्सर हरे भरे इलाकों में गश्त करते हुए अपने शासन के तहत जानवरों की सुरक्षा सुनिश्चित करने में व्यतीत होते थे। वह प्राचीन बरगद के पेड़ की छाया में आराम करता था और अपनी शेरनी और उनके चंचल बच्चों को स्नेह भरी निगाहों से देखता था। असीम ऊर्जा और जिज्ञासा से भरे शावकों ने गर्भ में हंसी और खुशी ला दी। वे लंबी घास में खेल रहे थे, बिना सोचे समझे कीड़ों पर झपट रहे थे और एक दूसरे की पूंछों का पीछा कर रहे थे। शेरू की रानी, अद्वितीय अनुग्रह और लावण्य की शेरनी, उनकी हरकतों को प्रेमपूर्ण और सतर्क दृष्टि से देखती थी। जैसे ही सूरज क्षितिज से नीचे डूबता था, परिवार अपने क्षेत्र के मध्य में पूल के आसपास इकट्ठा हो जाता था। शेरू अक्सर अपने परिवार को अपने साहसिक कारनामों और जंगल की प्राचीन कहानियों से रूबरू कराता था, जबकि शावक मंत्रमुग्ध होकर सुनते थे। एकजुटता के ये क्षण उनके लिए अनमोल थे, उस प्यार और एकता की याद दिलाते थे जो उन्हें बांधे हुए था। लेकिन जंगल की शांति स्थायी नहीं थी। शेरू के क्षेत्र की सीमाओं से बहुत दूर, जंगल के सबसे अंधेरे और सबसे सुनसान कोनों में झुम्भाटा नाम का एक और शेर छिपा हुआ था। शेरू के विपरीत, झुम्भाटा ईर्ष्या और महत्वाकांक्षा से ग्रस्त शेर था। उसकी काली बाल और तीखी हरी आंखें उसके भयावह इरादों का प्रतिबिंब थीं। झुम्भाटा को लंबे समय से जंगल के राजा की पदवी की चाहत थी। उसने शेरू के शासनकाल और अन्य जानवरों द्वारा उसके प्रति रखे गए आदर भाव से घृणा की। उसने शेरू के सिंहासन को हड़पने के लिए एक घृणित योजना बनाते हुए छाया में साजिश रची। एक अशुभ दिन, जब जंगल भारी सन्नाटे में डूबा हुआ था, झुम्भाटा ने अपनी चाल चली। अपनी द्वेषपूर्ण इच्छाओं से प्रेरित होकर उसने शेरू के क्षेत्र में प्रवेश किया। बिना सोचे समझे परिवार शांत तालाब के पास अपने चंचल क्षणों का आनंद ले रहा था। उनकी हंसी पेड़ों के माध्यम से गूंज रही थी। ठंडी दहाड़ के साथ झुम्भाटा ने अपना आश्चर्यजनक हमला शुरू कर दिया। शेरू का परिवार डर के मारे तितर बितर हो गया और शांति अराजकता में बदल गई। शेरनी और शावक सभी दिशाओं में दौड़ने लगे, उनकी खुशी की जगह आतंक ने ले ली। हालांकि शेरू अपनी जिद पर अड़ा रहा, उसकी आंखें घुसपैठिए पर टिकी रहीं। शेरू की प्रिय रानी को देखते ही झुम्भाटा की आंखें अपवित्र आग से जलने लगीं। एक तेज और घातक प्रहार के साथ उसने उसके जीवन को समाप्त कर दिया। उसकी बहादुर दहाड़ें पूरे जंगल में गूंज रही थीं, क्योंकि वो अपने शावकों की रक्षा के लिए लड़ रही थी। जब शेरू ने अपने प्रिय साथी को गिरते हुए देखा तो उसका हृदय पीड़ा से पसीज गया। उसका बेजान रूप उस जीवंत सुंदरता के बिल्कुल विपरीत था जो कभी उसके पास थी। शावक, जो अब अनाथ हो गए हैं और सदमे में हैं, एक एकांत झाड़ियों में एक साथ इकट्ठे हो गए। उनकी मासूम हंसी जंगल की क्रूरता से हमेशा के लिए खामोश हो गई। शेरू की दुनिया एक पल में उजड़ गई। उसकी आंखें, जो कभी गर्मजोशी और स्नेह से भरी हुई थीं, अब डूबते सूरज की तरह जलती हुई आग से चमक रही हैं। झुम्भाटा अपने भयावह लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद जंगल की गहराई में गायब हो गया और अपने पीछे खून और दुख का निशान छोड़ गया। भारी मन से शेरू अपनी गिरी हुई रानी के पास आया। उसकी आंखें आंसुओं से चमक रही थीं। उसने दिल दहला देने वाली दहाड़ के साथ उसका शोक मनाया, एक ऐसा विलाप जो पूरे जंगल में गूंज उठा, जो उसके प्यार और नुकसान का एक प्रमाण था। लेकिन जैसे जैसे दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदलते गए, शेरू का दुख बदला लेने की कभी न बुझने वाली प्यास में बदल गया। उन्होंने खुद को एक ही उद्देश्य के लिए समर्पित कर दिया, झुम्भाटा का शिकार करना और उससे अपने परिवार पर की गई क्रूरता के लिए भुगतान करना।
शेरू की यात्रा कठिन और खतरों से भरी थी। उन्होंने खतरनाक इलाकों को पार किया, भयंकर विरोधियों का सामना किया और सबसे कठोर तत्वों से बचे रहे। उसके सुनहरे बाल, जो कभी उसके शाही गौरव का प्रतीक थे, अब उसकी लड़ाइयों के निशान और उसके प्रतिशोध का भार झेल रहा है। महीने सालों में बदल गए और शेरू की अथक खोज अंततः उसे घने जंगल के बीचों बीच जुम्भाटा की मांद तक ले गई। 2 शेर, जिनमें से प्रत्येक अपने अतीत से चिन्हित और अपनी प्रेरणाओं से प्रेरित थे, एक मूक लेकिन घातक टकराव में आंखें बंद कर लीं। जो युद्ध हुआ वो किसी महाकाव्य से कम नहीं था। जब वे आपस में भिड़ रहे थे तो जंगल उनकी उग्रता का गवाह था। उनकी दहाड़ से प्राचीन पेड़ों की नींव हिल रही थी। पंजे का पंजे से, विष का विष से मिलना, जैसे कि 2 शेर अपने दुखद इतिहास से उत्पन्न क्रोध से लड़े। शेरू अपने परिवार की हंसी मजाक और उनके बीच के प्यार की यादों से प्रेरित होकर अपने भीतर एक ऐसी ताकत पाई जिसके अस्तित्व के बारे में उसे कभी पता नहीं था। अंतिम प्रचंड गर्जना के साथ उसने जुम्भाटा पर विजय प्राप्त की और जुम्भाटा पराजित और बेजान होकर जमीन पर गिर गया। शेरू पस्त और जख्मी लेकिन विजयी फाल को देखता रहा।